बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू रेसिपी बाय सारास किचन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह ताला। तो आज इफ्तार स्पेशल चिकन मलाई कुल्फ़ी की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यमी क्रीमी बन के तैयार होती है। और एक दफ़ा अगर आप इसको बना लेंगे तो आप इसको 2 से 3 हफ्तों के लिए फ्रीज़ करके बासानी रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप इसे निकालें, जस्ट फ्राई करें और ये तैयार है। तो इतनी मज़े की रेसिपी, इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले मैंने यहाँ पे 1 टेबलस्पून बटर एक पैन में डाल दिया है। इसको मेल्ट होने के लिए लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। 1 टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे और जैसे ही ये हल्का सा टेम्परेचर गेन करेगा तो हम इसके अंदर 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। अगर आपके पास पेस्ट नहीं तो आप चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। इसको फ्राई करेंगे अनटिल कि ये पैन के किनारे ऑयल छोड़ना शुरू कर दे। तब हम इसमें 200 ग्राम बॉइल्ड चिकन, जिसको मैंने पहले से बॉयल और श्रेड करके रखा था, उसको ऐड कर देंगे। फ्राई करेंगे और इस ऑयल और मक्खन के साथ बड़ा अच्छा सा इसका फ्लेवर आएगा। हल्की सी स्मेल आने लगे और सारा ऑयल जब आप देखें कि बिल्कुल ख़त्म हो गया है, तब आप इसमें वेजीज़ ऐड करेंगे। 2 टेबलस्पून मैंने इसमें कैरेट्स ऐड की हैं, गाजरें। 2 टेबलस्पून ही शिमला मिर्च कटी हुई बारीक चॉप की हुई है, वो ऐड करेंगे। और 1/4 कप कैबेज है, बंद गोभी, जिसको मैंने बारीक काट के रखा हुआ है, वो भी ऐड कर दें। साथ ही इसमें आपने 2 टेबलस्पून प्याज यानी ऑनियन के डालने हैं और इन सब चीज़ों को आपने 2 से 3 मिनट इनके साथ फ्राई करना है। इतना फ्राई करना है कि इसके अंदर से इसका कच्चापन रिमूव हो जाए और इनका कलर जो है वो थोड़ा सा लाइट हो जाएगा जब ये ज़रा सॉफ्ट हो जाएंगी। तब तक आपने इनको कुक करना है। इसी तरह से फ्लेम को आपने लो टू मीडियम ही रखना है, हाई नहीं करना। तो ये देखें इनका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करते हैं। 1 टीस्पून मैंने ऑरिगेनो ऐड किया है। अगर ये नहीं है तो आप मिक्स्ड हर्ब भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में 1 टीस्पून ब्लैक पेपर ऐड कर लें। हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च का डालेंगे और मैंने 1 टीस्पून यहाँ पर गरम मसाले का डाल दिया है। 1 टीस्पून ही सॉल्ट ऐड करेंगे। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग भी चेंज कर सकते हैं। अब मसालों के साथ हम सारे बैटर को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और 2 मिनट के लिए इनको हम पकाएंगे। इतना पकाएंगे कि मसालों का टेस्ट अच्छे तरीके से सारों में मिक्स हो जाए। यहाँ मैंने इसमें 3 टेबलस्पून फ्रेश क्रीम डाली है, जो कि दूध के ऊपर से मैंने निकाल के रखी हुई थी। अगर आप चाहें आप पैकेट वाली भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों का सेम ही टेस्ट आता है, कोई इशू नहीं है। साथ ही इसमें अंदर मैंने थोड़ी सी चीज़ के क्यूब्स ऐड कर दिए हैं मज़ीद इसको क्रीमी और गुई करने के लिए। तो बस चीज़ मेल्ट होने तक इसको पकाएं, मिक्स करें और ये देखें आपका जो सारा बैटर है कितना ज़बरदस्त हमजान हो गया है। वेल मिक्स करें इसको और फ्लेम को नीचे से कर दें ऑफ़। इसको मुकम्मल तौर पर ठंडा करें किसी भी बाउल में डाल के। 2 आलू मैंने बॉईल करके पहले से ठंडे करके मैश करके रखे हुए हैं, वो इसमें ऐड करेंगे। साथ में 1 कप ब्रेड क्रम्स का ऐड करेंगे ताकि जो आलू का पानी है वो सारा वो एब्जॉर्ब कर लें। चॉप किया हुआ धनिया ऐड करेंगे और सारे मिक्सचर को आपने अच्छे तरीके से कंबाइन कर लेना है। चाहे तो हाथ से कर लें या किसी अच्छे से स्पैचुला की हेल्प से कर लें। बिल्कुल आपका मिक्सचर ऐसा होना चाहिए, बिल्कुल हमजान, बिल्कुल वेल मिक्स होना चाहिए। अब आपने इसकी बनानी है कुल्फ़ी। एक साइज़ की बने तो उसके लिए आपने कोई भी मेजरिंग स्पून ले लेना है, या अगर आपका अंदाज़ा अच्छा है तो आप हाथ की मदद से भी बना सकते हैं। इस तरह से हाथ में लें और थोड़ा सा हाथ को ऑयली ज़रूर कर लीजिए ताकि आपके हाथ पे ये चिपके ना। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ स्कीवर्स का। आप चाहें तो आप मोटे वाले, पतले वाले, अपनी टेस्ट अकॉर्डिंगली स्कीवर्स का इंतखाब कर सकते हैं। ये देखिए इसके ऊपर आपने इसको लगाना है और हाथ से आपने प्रेस करते जाना है। इसको लॉन्ग शेप में आपने प्रेस करना है, बिल्कुल एक कुल्फ़ी की शेप दे देनी है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी करना। 1 बाय 1 मैंने सारी कुल्फ़ियाँ इसी तरह शेप अप करके रख ली हैं। और ये देखिए इस वक्त अगर आप चाहते हैं तो आप इसको बहुत आसानी के साथ आप इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं। एक दफ़ा बनाएं और रमज़ान में जितने दिन आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं आप उतने दिन इसको सेव करके खाएं।
कोटिंग के लिए हम यहाँ पे एक स्पेशल कोटिंग तैयार करेंगे। एक अंडा लेंगे, 2 टेबलस्पून मैदा ऐड किया है इसमें, और अगर चाहें तो कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं। साथ में इसको टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डाला है आधा चम्मच सॉल्ट, नमक का, और साथ ही आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। अब आपने इनको करना है मिक्स विद द हेल्प ऑफ मिल्क। मिल्क इसमें इतना ऐड करना है जिसमें ये बहुत अच्छा सा एक टेक्सचर ले ले, और ना बहुत पतला आपने ये बनाना है, ना बहुत ज़्यादा आपने थिक बनाना है। बस इतना आपने ये गोल बनाना है कि ये अच्छे से इसके ऊपर कोट हो जाए। साथ में ब्रेड क्रम्स हैं जो कि मेरे होममेड हैं, मैंने खुद से बनाए हुए हैं। तो पहले आपने कुल्फ़ी के ऊपर इस तरीके से इसको कोट करना है अंडे वाले मिक्सचर को, और फिर उसके बाद आपने इसको ब्रेड क्रम्स में इस तरह से कोट करना है। क्रम कोट करने से आपकी एक तो इसकी कोटिंग बड़ी अच्छी हो जाएगी, फ्राइंग बड़ी जल्दी हो जाएगी, और जब हम इसको सेव करके रखेंगे किसी भी कंटेनर में तो हमारी ये बहुत ज़्यादा लास्टिंग हो जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने कुछ सेव कर लिए हैं, और बाकी मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। ऑयल को प्री हीट होने रख दिया था मैंने। अब ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है, तो इसमें हम 1 बाय 1 सारी कुल्फ़ियाँ ऐड करते जाएंगे। अच्छा, आपने इसमें एहतियात ये करनी है कि आपने स्पैचुला को बार बार इसके अंदर नहीं लगाना, कोई ज़रूरत नहीं है। जब इसकी एक साइड गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तभी आप इसको अलट पलट करेंगे, और हर साइड को आपने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। लेकिन स्पैचुला को बहुत ध्यान से आपने इसमें सेपरेट सेपरेट करके लगाना है ताकि ये ख़राब ना हो, इनकी शेप डिस्टर्ब ना हो। तो ये देखें, जब इसकी हर साइड गोल्डन हो जाएगी तो आपने इसको किसी स्ट्रेनर के ऊपर निकालना है। अच्छा, यहाँ मैं एक चीज़ मिस कर गई कि मैंने ब्रेड क्रम्स के अंदर सफ़ेद तिल भी ऐड किए थे ताकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी हो जाए, हेल्दी भी हो जाए, और ख़ूबसूरत इसकी प्रेजेंटेशन हो। तो आपकी किसी भी अफ्तार के लिए ये परफेक्ट रेसिपी है, क्योंकि ये मेक एंड फ्रीज़ है, सेफ़ भी कर सकते हैं, और जब आप इसको प्रेजेंट करेंगे तो इसकी प्रेजेंटेशन बहुत ही हाई क्लास होती है। तो ये आपके बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा मज़े की है, क्योंकि इसको खाना, इसको हैंडल करना बहुत आसान है। आई होप सो आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगी हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपकी ये कैसी बनी फीडबैक शेयर कीजिएगा, और मुझे दें इजाज़त इतनी मज़े की रेसिपी के साथ। एक नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। कीप वॉचिंग रेसिपी बाय सारास किचन एंड टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।